हाय दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। फिर से आया हूँ मैं और एक वीडियो लेके लव बर्ड की और कॉकटेल की, क्योंकि बहुत से मेरे वीडियोस पे मैसेज आए कि भाई उनका रेट नहीं डाला है आपने, तो मैं आज वही रेट मेंशन करने आया हूँ लव बर्ड्स के। और कुछ बर्ड है और यहाँ पे मेरे को जिनके नाम पता नहीं है, तो मैं उनके वीडियोस में लेके उनके रेट्स में दे दूँगा आप लोगों को। तो आइए चलते जरा, ये हमारे साफ़ फजल भाई। अस्सलाम वालेकुम साफ़ फजल भाई। वालेकुम सलाम। तो साफ़ फजल भाई ज़रा आओ ना, दिखा दो मेरे को कि। और बहुत से व्यूवर्स लोग एकदम मेरे को मैसेज आए कि भाई तुम रेट नहीं डालते हो, तो रेट भी डालिए। तो ज़रा रेट के साथ में मेरे को बता देना एक 2-5 मिनट, ताकि जो मेरे व्यूवर्स हैं वो देख ले और थोड़ा सेटिस्फेक्शन हो जाए। जी जी, आइए। तो ये लव बर्ड्स है। ये खोलो ना साफ़ फजल भाई ज़रा 2 मिनट के लिए। तो साफ़ फजल भाई, ये इसका नाम क्या है? जेब्रा फिंच। जेब्रा फिंच नाम है। तो ये कैसा जोड़ी है? हाँ, ये 300 रुपये की जोड़ी है। ये 300 रुपया जोड़ी है जी। तो ज़्यादा लेंगे तो कुछ कम हो जाएगा? नहीं, कुछ नहीं, हमारा यही रेट है। अच्छा, तो ये जो मार्केट है दोस्तों कुर्ला ईस्ट में है। हाँ फजल भाई, जरा एड्रेस बता दो ना। ये कुर्ला ईस्ट में स्टेशन से करीब है, डोल सेंटर के कॉर्नर पे ही है। और जिन लोगों को लेना है तो यहीं आकर लेना पड़ेगा आप लोगों को। कुर्ला से मतलब स्टेशन से 2 मिनट का रास्ता है। और ये एक पैर आपको 300 रुपये का आएगा। अच्छा ठीक है। तो साफ़ फजल भाई, ये लव बर्ड्स का कैसा जोड़ी है? ये जो लव बर्ड है ये 400 रुपये जोड़ी है भाई। ये 400 रुपया जोड़ी है जी। और एक बात कहूँगा मैं इनायत भाई। हाँ बोलिए। जिन लोगों को भी लेना है वो यहीं आकर आपको लेना रहेगा, कोई ट्रांसपोर्ट वगैरह नहीं है हमारे पास। हाँ वैसे भी तो उसमें नंबर नहीं होगा, क्योंकि इन लोगों के पास एक्चुअली ऐसा टाइम नहीं रहता है कि ट्रांसपोर्ट करें। जी, होलसेल मार्केट। जी जी। तो दोस्तों ये है एल्फिनो क्रोकोटेल, जो कि मेरे इससे पहली वाली वीडियो में बहुत से लोगों का मैसेज आया कि क्रोकोटेल की वीडियो बनाए और उनके प्राइस डालिए, प्राइस पूछिए कितना है क्या है। ये फुल वाइट में है और कलर में भी आते हैं। एल्फिनो क्रोकोटाइल इनको बोलते हैं। तो इसका क्या प्राइस है साफ़ फजल भाई? ये जोड़ी है 4000 रुपये की जोड़ी है। अच्छा, ये 4000 रुपये की जोड़ी है। जी। तो इसमें कलर में भी अवेलेबल हो जाएगा ना? हाँ, मिल जाएगा। कलरिंग में भी। ये वाइट में भी बहुत प्यारे लग रहे हैं। जी जी। तो बहुत बहुत शुक्रिया साफ़ फजल भाई। अल्लाह हाफिज़।